गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माई अनदर व्लॉग। अभी हम उठ गए हैं और हम आज तवांग की ओर निकलने वाले हैं। टुडेज व्लॉग इज़ गोइंग टू बी लिटिल लॉन्गर, सो मेक श्योर यू स्टे ट्यून टिल द एंड। बहुत सारे मस्ती और एडवेंचर आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। स्टे ट्यून। क्या मिला है तुमको? अंडा बॉयल नहीं मिला है। कल वापस जा रहे हैं अभी तवांग की ओर। बता दो आप, तुमको करण का सर्विस कैसे लगे? करण का सर्विस तो अच्छा था, बेचारा वो कुछ नहीं जानते हुए भी ट्राई कर दिया सब कुछ वो कर देने के इजी कर देने के लिए। पकौड़ा भी बनाने नहीं आता था मगर ट्राई कर दिया, उसका माइनस कर दिया लेकिन फी नहीं लिया है। और ये देखो हमारा रूम चेकआउट हो गया पूरा। चलो उसके बाद क्या कुछ बड़ा अच्छा इससे तो भैया ना। अभी नेक्स्ट डेस्टिनेशन तवांग जा रहा था, टायर पूरा पंक्चर होके बैठे हम लोग। नहीं बोले कुछ बोलना है क्या? गाना ही डाल देते हैं नहीं क्या? गाना ही डाल देते और तो क्या बेबी वो चली वो कुछ बोलने मन हो गया तो और तो क्या। आज नहीं सोएगा, दोनों नहीं सोएगा। ये कैमरा में रिकॉर्ड कर लो तो बोलो तो। आज गाना बज रहा है, इसने नहीं साला इसे। ये हमारा ड्राइवर पासंग है। ओह माय गॉड, पत्थर बन तो रहे। हम तो डायरेक्ट ये बहुत ठंडा, जैकेट निकालना पड़ेगा रे। हमें पहन लो अपना जैकेट को। हम चलो क्लियर हो गया ना? अभी वापस ढक जाएगा ना? फोटो खींचो तक। वाह, ये है सिला लेक। तो जा रही हूँ यह ना। रानी गुबकू चक्कर आया हम पास लिया, मजाक नहीं कर रहे। इसको अभी हाई एल्टीट्यूड का प्रॉब्लम हो गया बोला है। हम लोग तो देखे, हम लोग डायरेक्ट माउंट एवरेस्ट तक भी जा सकता है इतना जोश में। माउंटेनियर बनना तो बनेगा। और पीछे में दो तू बेहोश होने जा रहे। तुम ऐसे और से कहा ड्राइवर बाढ़ हो रहे बोले मजाक नहीं कर रहा कि सीरियस था। आप ये ऐसे हो जाने से था। हम लोग तो कोई चला नहीं ना, टेलेगा तो अभी तो गाड़ी को हम चलाने आने से ठीक था। साइकिल में पूरा 12 बज गया। आगे दौड़ते समय तो ऐसे स्पीड से पूरा। हाँ भैया, नहीं फर्स्ट टाइम बमला ना, बमला पास। हाँ भैया, वही ना। आप लोग यहाँ का है ना? हम लोग जंग का है। ओ इधर एक झोपड़ी बना रहा है। ओ तो पहुँच गए ना। पप्पूस कभी ऐसे हाई एल्टीट्यूड चैलेंज नहीं करेगा ना बेचारा। सांस लेने नहीं सकते यार। गाने का तो पूरा हलवा था ना। बेबी खत्म हो गया क्या? अभी अनुशीला लेकर चढ़ के जा रहे हैं। चलो जसवंत घाट को भी थोड़ा दर्शन करके आएगा। जसवंत सिंह का ये बैग ना बुद्ध की रहे। देखो ना, अपना पूरा बिलोंगिंग्स। ये खाना भी रख दिए, हर दिन खाना चेंज। वाह, इतना बढ़िया देख रहे हैं ना। मुझे बहुत एक्साइटेड हो गया लग रहा है। अभी हम लोग तन्हाई करने जा रहे हैं। तेरा चश्मा दिखा देता हूँ। डबल लेयर चश्मा दिखाई दे रहा है। दिखाओ ना। कैसे पहन रहा है? डबल बैटरी। अभी हम लोग निकाल रहे हैं कुछ सुंदर सा जगह, उसके बाद अभी उससे भी ज़्यादा सुंदर जगह जाएगा। वेलकम टू तवांग। ये वेलकम टू
ये जो साइड में दिखाई दे रहे हैं वो सब सोल्जर्स। वाह, ये एल्बम है तो डिजिटल एल्बम ना। देखो कौन होता। और तुम लोग जिसको बोल रहे हैं ना, सुनाई दे रहे है? तुम मुझे जो बाहर में मूर्ति है ना, वो उसका भाषण यहाँ सुनाई दे रहे है। चेंटिंग कर रहे हैं ना कुछ। गाना गाइन पिसी भी तो हिंदी गाना गाइन ओह गापू भी दो ये जब बोलते धूप जैसे तो ऐसे होने तो काल अभी हम लोग मोनेस्ट्री जाके आ गए हैं। रानी सांस ले लगी। इंटरव्यू लो तो इसको जो रहा है ये लोगों को अच्छा लगा देखो हमें ना तो हम तो ऐसे बोल दे रहे हैं, हमें वीडियो के लिए ये लोग बोल दे रहे हैं ऐसा। वही तो पूछो नानी तो अरे ना थोड़ा रिलीजियस वाला चीज जाता क्यों अलग सा हो जाता है ना कैसे भगवान का नाम भी नहीं ले गया, अपना विश बता के वापस आ गया। नहीं कुछ अच्छा वाला जब स्पोर्ट आएगा ना आगे दौड़ेगा और जब रिलीजियस वाला पीछे होगा प्लास्टिक भाई आपको भी अच्छा लग रहा है हम लोग के साथ घूम के। वो बोलता दिया बेचारा सबसे गंदा काम कर रहा है तुम लोग मुझे सच में भी यही है क्या यहाँ हमारे सांस नहीं ले पा रहे। चलो अभी हम लोग डिसाइड करना है और शेफ आ गया गंदा करो यही खराब हो गया मेरा इसका पूरा तो